दोस्तों, जब आप 60 या 100 वॉट का एम्पलीफायर यूज़ करते हैं और जैसे ही इस एम्पलीफायर को ऑडियो केबल कनेक्ट करते हैं तो स्पीकर में से कुछ इस तरह का नॉइज़ प्रोड्यूस होता है। ये नॉइज़ आइसोलेटेड वायर्स यूज़ ना करने की वजह से प्रोड्यूस होता है। इसका एक सिंपल सॉल्यूशन है। नॉर्मल ऑक्स केबल की जगह पर आपको आइसोलेटेड ऑडियो केबल्स यूज़ करनी चाहिए। आइसोलेटेड ऑडियो केबल्स में लेफ्ट एंड राइट चैनल के ऑडियो केबल्स से उनके अराउंड ग्राउंड की वायर को रैप किया जाता है, जिसकी वजह से एम्पलीफायर में नॉइज़ एंटर नहीं कर पाता है। अगर आप DIY स्पीकर्स बनाते हैं तो अच्छी ऑडियो क्वालिटी के लिए आपको आइसोलेटेड वायर्स ही यूज़ करने चाहिए।